वहाँ से करके आने की क्या मतलब? पता नहीं मेरी डेट हो गई है ना, तो एडजस्ट करने के लिए कह रहा हूँ। मैंने कल ये कहा कि सर ले लीजिए, मेरे को निकलना भी है और सर पर चढ़ा हुआ है, अच्छा नहीं लगता। कल बोला तो हाँ दे दो, ये गाली बड़ी दिक्कत है करने की। कह रहा था क्या? कल बोला, कल तो मैंने कहा पूरा ऊपर नहीं हूँ तो पैसे नहीं। सर मैंने उसी का दाम उसी का मार दिया, वैसे मुझे तो फर्क पड़ता नहीं है, लेकिन वो ये काम करता है ना।